हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पजों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप, जो कि 100 ml की पैकिंग में 90 रुपये की प्राइस में और सिप्ला कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन आपको अवेलेबल हो जाता है। इसमें आपको दो तरह के कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाती हैं, जो कि पहला कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड और दूसरा कॉम्बिनेशन है क्लोराफेनारामाइन मिलेट। अब इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो पहला कॉम्बिनेशन जो कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड है, जो कि एक तरीके का एंटीटसिव क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, कफ सप्रेसेंट है। इसके साथ ही साथ यह ड्राई कफ की समस्या को दूर करने के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। सूखी खांसी की होने की समस्या होती हैं तो उन सभी को दूर करने के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ खांसी का धक्का लगता है या पॉल्यूशन वाली खांसी होती है, धूल मिट्टी के कारण सूखी खांसी आती है या अस्थमा हो जाता है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ जो क्लोराफेनारामाइन मिलेट है, जो कि एक तरीके का एंटीहिस्टामिन क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल रेस्पिरेटरी ट्रैक से जुड़ी किसी प्रकार की इन्फेक्शन होती हैं तो उन सभी मेडिसिन में अदर मेडिसिन के साथ कंबाइंड करके दिया जाता है। इसके अलावा एलर्जिक रिनेटस के पर्पज में इस्तेमाल करते हैं। आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, बहुत ज़्यादा छींकें आनी, इसके साथ ही साथ सूखी खांसी होते वक्त बहुत ज़्यादा खांसी होने की वजह से सांस न ले पाना, तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी फायदेमंद होता है। तो यह दोनों ही कॉम्बिनेशन मिलकर के सूखी खांसी के रूप में काफ़ी अच्छा बेनिफिट देने में काफ़ी कारगर होती हैं। रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप में आपको 3 तरह के काफ़ी अच्छे प्रॉपर्टीज़ मिल जाता है, जो कि एंटी एलर्जिक, एंटी हिस्टामिन, एंटी टसिव जैसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो कि खांसी से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। तो इनके यह फायदे होते हैं। बात करें रेक्सकॉफ डीएक्स का क्या डोज है, तो इसका डोज नॉर्मली दिन में 5 ml से 7.5 ml तक डोज दिन में 2 बार इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ डोज डिपेंड करता है कि हेल्थ की कंडीशन क्या है, एज क्या है, वेट क्या है, आपकी प्रॉब्लम किस स्टेज पे है, उस हिसाब से भी इसका डोज कंफर्म होता है। तो इसको एक बार लेने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद आप इसे डोज भी कंफर्म कर सकते हैं, जिससे आपको लेने में काफ़ी आसानी होगी। बात करें क्या साइड इफेक्ट है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन, मुंह का सूखना, भूख न लगना, पेट में दर्द, सर में दर्द, इस तरीके के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसे नहीं लेना है। अगर आप प्रेग्नेंट लेडी, ब्रेस्ट फीडिंग मदर, किसी प्रकार की आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई भी मेडिसिन कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।